भैया सूखी खांसी हो रही है और जुकाम है। तू समझा? खांसी जुकाम हो रही है? हाँ, कब से हो रहा है? 1-2 दिन से। अच्छा हाँ अच्छा, और नाक से पानी सा आ रहा है। हाँ। बुखार वगैरह तो नहीं है? नहीं। ये गोली सुबह शाम ले लेना खाना खाने के बाद। सही तो हो जाएगा ना भैया इनसे? हाँ हाँ बिल्कुल सही हो जाएगा, 2-3 दिन में एकदम से सही हो जाएगा। कितने रुपए हो गए भैया? 40 रुपये हो गए। ले लो। बस थोड़ा सा खाने पीने पे ध्यान देना, बाकी ठीक हो जाएगा।